Good morning, folks. Welcome to QuantSAP. This is Vicky Sajnani here speaking from QuantSAP. Today, we are going to be discussing about market sentiments and essentially how candlestick charts help us unravel the market sentiments. Yes, we always hear the term sentiment in the market. So today, we'll try to understand and decipher what is happening across the spectrum and how we can use candlestick charts as a part of a learning tool to understand the market sentiments or I would call it the battle between the bulls and the bears. So that's something which is of imperative importance, and that's what we would be looking at today. So clearly, I mean, if we were to move on. Candlestick charts as a part of a learning segment in QuantSAP. So we have been looking at candlestick charts for quite some time now. And candlestick charts are thought to be developed in the 18th century by Monet Hisahuma, a Japanese rice trader. Of course, different literatures talk about the inception of candlestick charts by different people in Japan. But essentially, it's a Japanese tool which has been inculcated in daily life-to-life charting of the spectrum and the price charts. And hence, a lot of traders across the globe as of today use a combination of Western tools, which are trend lines, inverted head and shoulder, double top, double bottom, so on and so forth, with Japanese candlesticks together and try to understand and decipher the markets. Market ki jankari lene ke liye aur market kis pehlu par hai ye janne ke liye kafi log candlestick chart use karte hain aur uske sath western tools bhi classical tools bhi use karte hain jaise trend lines ho gaya fibonacci retracement ho gaya ya fir bahut se other techniques hai jaise double top hai double bottom hai inverted head and shoulder hai. तो आज हम देखेंगे कि भाई कैंडलस्टिक पैटर्न एंड टुडे वी विल सी कैंडलस्टिक पैटर्न्स स्पेसिफिकली हाउ दे कैन बी यूज्ड टू गेज द वेदर बुल्स आर स्ट्रॉन्ग बेयर्स आर स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन हो रहा है मार्केट में कैसा क्या हो रहा है तो वो जानने के लिए और बुल्स और बेयर्स का मुठभेड़ में कौन जीत रहा है कौन हार रहा है तो वो जानने के लिए आज हम यहाँ गैदर हुए हैं तो देखते हैं अभी व्हाट इज अ कैंडलस्टिक पैटर्न पैटर्न ये है कि कॉम्बिनेशन ऑफ कैंडलस्टिक जब होता है तो उसे कैंडलस्टिक पैटर्न कहते हैं तो जैसे जैसे आपने देखा होगा कि भाई ट्रायंगल पैटर्न हो गया या भाई कुछ कंसोलिडेशन हो गया या चैनल फॉर्मेशन हो गया ट्रेंड लाइंस ड्रॉ करके तो इसमें ऐसा है कि भाई कैंडलस्टिक्स के साथ कैसे पैटर्न इवॉल्व हो रहे हैं उसकी जानकारी के लिए आज हम यहाँ गैदर हुए हैं तो आई एम हैप्पी टू entertain questions at any point of time but what I would suggest is we take questions between 15 minutes gap and that's when we can understand and when every 10-15 minutes I would summarize what is happening so in this way we mutually can learn together and understand what this concept is all about so clearly I mean let's move on to the next slide as such ये देखिए कि अपने यहाँ पर हमने ये कैंडलस्टिक चार्ट ड्रॉ किया है कैंडलस्टिक को कैसे रीड किया जाता है ये जानकारी के लिए हम आज देखेंगे यहाँ पर और देख सकते हैं कि भाई एक ग्रीन बॉडी ड्रॉ की हुई है यहाँ पर जिसे हमने रियल बॉडी का नाम दिया हुआ है और ओपन प्राइस जो है वो नीचे के बाजू है एंड ध्यान रखिए कि ये कैंडल जो है ये हर दिन का होगा डेली चार्ट पर या हर वीक का होगा वीकली चार्ट पर या हर मिनट का होगा मिनट के चार्ट पर या हर एक घंटे का होगा या एक घंटे के चार्ट पर तो यह ऐसा कुछ चित्र दिखेगा आपको या यू विल सी समथिंग लाइक दिस अ फिगर लाइक दिस which will help you in understanding what is happening so we'll go step by step now how to read the candlestick chart पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इसका साइज और कलर तो कलर जो है वो अगर ग्रीन रहता है या ब्लू रहता है तो वो हमें उसको बुलिश कैंडल कहते हैं
उसमें क्या है, मानो कि ओपन प्राइस जो है वो 100 के आसपास रहा, और मानो दिन में इसने नीचे का पड़ाव देखा और वो लो था कि भाई लगभग मानो 90 का, और ऊपर जाते हुए इसने हाई देखा 140 का, वो मानो क्लोजिंग आया 130 का। तो यह हुआ कि ओपन प्राइस जो है 100 पर है, हाई जो है वो 140 का है, लो जो है 90 का है, और क्लोजिंग जो है वो ओपन से ऊपर आया है तो 130। तो पूरे दिन में हमने देखा कि 100 से लेकर 130 का क्लोजिंग आया, 100 पर ओपन हुआ और 130 का क्लोजिंग आया। तो ये रहा बुलिश डे, एक तरह से बुलिश डे हुआ। और जो जहां से हम देखा जाए तो नीचे के शैडो जो है तो हम पूरे बॉडी को कवर कर देते हैं बाय ग्रीन कलर, और इसे बुलिश कैंडल कहा जाता है। और ऊपर के बाजू अपर साइड यू कैन सी द शैडो विच इज अ स्ट्रेट लाइन विच जस्ट इंडिकेट्स द हाई ऑफ द डे एंड द लो ऑफ द डे एंड हाउ फार इज द प्राइस एक्शन फ्रॉम दैट। ओके, दैट इज व्हाट इन एसेंस इज दिस बुल कैंडल विच इज 100 to 130, मैपिंग अ मूव फ्रॉम 100 to 130। और अंदर का एरो देखिए, हमने मैंने एक डिस्क्रिप्शन के लिए जस्ट फॉर एन इलस्ट्रेशन आई पुट द ब्लैक एरो इनसाइड व्हिच इंडिकेट्स द प्राइसेस हैव ओपन्ड ऑन द लोअर साइड एंड क्लोज्ड ऑन द हायर साइड। सिमिलरली यू कैन सी अ बेयर कैंडल, मानो एक कोई दिन था जिस पर ओपन हुआ 100 पर, क्लोज हुआ लगभग 70 पर, लो था 60 का और हाई था 110 का। तो अपना मूव हुआ नीचे के बाजू। तो ये रहा बेरिश कैंडल। बेरिश कैंडल यानी लाल में हमने डिपिक्ट किया है, वी हैव शोड इट इन रेड, दैट्स अ जनरल कन्वेंशन व्हिच इज फॉलोड ग्लोबली आल्सो, दैट रेड इज कंसिडर्ड टू बी अ बेयर कैंडल। And prices have opened at 100, closed at 70, making a low of 60. And on the higher side, 110 was the 110 was approximately the high made. So clearly, I mean, what we can see is that मैं ये erase कर देता हूँ और अब मैं फिर से लिखता हूँ इसको। तो 110 हाई था, 100 अपना ओपनिंग प्राइस था, ओपनिंग प्राइस के बाद 110 की उछाल दी इसने, फिर ये नीचे की गिरावट दिखाया 60 तक और फिर 70 पर क्लोज हुआ। तो ये एक तरह से मूवमेंट हो सकता है एक दिन का, या फिर ये ओपन हुआ 100 पर, गया पूरा 60 के बाजू, ऊपर आया 110 पर और फिर नीचे आके क्लोजिंग दिया। तो वह कहना मुश्किल है एक कैंडल से कि भाई ये इसका मूवमेंट कैसा रहा इंट्राडे में। तो अगर इंट्राडे का जानना है अपने को और हम डेली कैंडलस्टिक देख रहे हैं तो अपने को ड्रिल डाउन करना पड़ेगा इंट्राडे चार्ट पर, जानने के लिए कि भाई इंट्राडे पैटर्न कैसा रहा है। आई होप यू हैव अंडरस्टूड व्हाट अ बुल कैंडल एंड अ बेयर कैंडल स्टैंड्स फॉर। अगर आई होप दैट यू नो द पर्सपेक्टिव्स आर क्लियर। और अगर आपको अच्छा लगा अब तक सेशन तो आप थम्सअप दे सकते हैं चैट बॉक्स में, तो हमें जानकारी मिलेगी कि भाई कैसा चल रहा है एंड हाउ थिंग्स आर मूविंग अलोंग विद द करंट सेट फ्रॉम माय साइड। सो प्लीज आई वुड रिक्वेस्ट दैट यू पुट अ थम्स अप इन द चैट बॉक्स इफ यू आर लाइकिंग व्हाट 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 यू आर सीइंग राइट नाउ, एंड वील मूव अलोंग एंड फर्दर टू डिस्कस मोर अबाउट चार्ट पैटर्न्स वंस कैंडल स्टिक्स आर क्लियर। सो दिस इज हाउ द कैंडल स्टिक्स एसेंशियली आर। और अपने को ये समझ में आ गया तो अपने को दैट इज द बेसिक्स, दिस इज द बेसिक्स एसेंशियली। सो क्लियरली आई मीन दैट्स हाउ इट इज।
तो अभी अगर अगला चार्ट देखें तो ये रहा कैंडलस्टिक का डिपिक्शन फॉर निफ्टी. ऑफ कोर्स वी विल सी द पैटर्न्स लेटर ऑन, बट लगभग ऐसा दिख रहा है निफ्टी का चार्ट. और हम इंडिविजुअल कैंडल्स देख पा रहे हैं कि ब्लू कैंडल्स और रेड कैंडल्स है. ब्लू स्टैंडिंग फॉर द बुलिश कैंडल्स एंड रेड स्टैंडिंग फॉर द ग्रीन बेयर कैंडल्स इन एसेंस. तो एक तरह से हमें ट्रेंड भी मालूम पड़ेगा अभी, और आगे चलकर हमें पता चलेगा कि भाई व्हाट इज ईच थिंग स्टैंडिंग फॉर. एंड क्लियरली आई मीन इट्स अ वॉर बिटवीन बुल्स एंड बेयर्स एंड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. तो अभी कौन सुप्रीमेसी दे रहा है? देखिए, बुल की कोशिश रहती है प्राइस को उछाल देने की, और बेयर की कोशिश रहती है प्राइस को गिरावट देने की. तो अभी इसमें अगर ज्यादा बुल्स रहेंगे तो नेचुरली प्राइस एक्शन विल बी ऑन द हायर साइड, और बेयर्स रहेंगे तो प्राइस एक्शन विल बी ऑन द लोअर साइड. तो क्लियरली आई मीन दैट इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू शो आउट हियर, दैट इज क्लियरली अ बुल एंड बेयर वॉर. और ये देखिए अपना एक छोटा सा एनिमेशन है जो दिखा रहा है कि भाई बुल्स और बेयर्स के बीच में कैसे मुठभेड़ चल रही है. There's a wrestling or a boxing match between the bulls and the bears, in essence. अभी हम जिक्र करेंगे long candlestick charts का. Long candlestick pattern या long candlestick chart में जब ये long candlestick आता है, इसका महत्व ये है कि its perspective is such that you have a price action which is on the lower side. Open एकदम ही नीचे हुआ था. And then the price closing was on the higher side. The size of the candle is big. The real body, जो हम कहते हैं, open और close के बीच का gap, the gap between open and close, that has been of a substantial size. तो ये size जो है, वो काफी बड़ा होता है. And that is what we are trying to highlight over here. तो मैं इसका जिक्र कर रहा हूँ, ये size का. So this is your open. This is your close. और बेयर्स में देखा जाए तो ओपन तो ऊपर के बाजू होगा और क्लोज जो है वो नीचे के बाजू हुआ. और ये मोमेंटम जो है ये काफी तेज रहा है. और अगर हम हाईज और लोज देखेंगे जो कैंडल के विक्स है, यानी जस्ट द पॉइंटर्स और द शैडोज ऑन द हायर साइड एंड द लोअर साइड एक्सट्रीमली स्मॉल. जो शैडोज है वो एकदम ही छोटे हैं जो कैंडल के हैं. और जो रियल बॉडी है, विच इज रियल बॉडी, दिस इज योर रियल बॉडी. सो दिस इज अवर लार्ज साइज. आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू डिपिक्ट ओवर हियर. आई पॉज फॉर अ सेकंड फॉर यू टू नोट डाउन इफ यू विश टू नोट डाउन दैट दिस इज समथिंग विच इज अ लॉन्ग ग्रीन कैंडल और अ लॉन्ग बुल कैंडल. और ये रहा लॉन्ग बेयर कैंडल. आई होप यू आर लाइकिंग द सेशन, एंड इफ यू आर लाइकिंग द सेशन प्लीज पुट अ थम्स अप इन द चैट बॉक्स सो वी कम टू नो दैट यू आर एंजॉयिंग द सेशन एंड यू आर एंजॉयिंग द लर्निंग. ओके, नाउ वी डिस्कस अबाउट स्मॉल कैंडलस्टिक्स. स्मॉल कैंडलस्टिक पैटर्न में क्या होता है कि भाई प्राइस एक्शन जो है वो बहुत ही लिमिटेड है. सो नाइदर द बुल्स नॉट द बेयर्स आर विनिंग. किसी में भी ऐसी क्षमता नहीं है, बुल्स में भी नहीं है, बेयर्स में भी नहीं है कि प्राइस को ज्यादा हिला पा रहे हैं. तो आज या तो बेयर्स छुट्टी पर गए, बेयर्स और बुल्स दोनों छुट्टी पर गए, वॉल्यूम ज्यादा है नहीं, एक्शन नहीं ज्यादा हो रहा है. तो इस कारण क्या है, रियल बॉडी जो है वो श्रंक होती है एकदम ही. तो उसे हम ऐसा जान सकते हैं कि भाई दिस इज द रियल बॉडी इन दिस केस एंड दिस इज द रियल बॉडी इन दिस केस. शेडो जो है वो बहुत ही छोटा है इस केस में. तो इससे हमें मालूम पड़ेगा कि भाई प्राइस एक्शन जो है वो एकदम कंसोलिडेट हो रहा है एंड ना ही ज्यादा कुछ मूवमेंट है. तो दिस इज अ कंसोलिडेशन, टिपिकल कंसोलिडेशन मूव. इससे साइकोलॉजी मालूम पड़ती है, मार्केट कंसोलिडेशन में है ये चित्र जाने से. जस्ट लुकिंग एट दिस कैंडल एंड अ सीरीज ऑफ सच कैंडल्स यू कैन अंडरस्टैंड द प्राइस एक्शन इज वेरी लिमिटेड. And hence the market is moving nowhere in the short term. So that is what this is typically short term techniques which candlesticks depict, and a short term patterns which help you in moving with respect to. Yeah. Now moving on,
a long lower shadow मानो बुल्स ने स्टार्ट किया लगभग यहां पर. दिस वॉज द ओपनिंग प्राइस और बेयर्स टुक ओवर सो द प्राइसेस स्टार्टेड फॉलिंग और उसके बाद बुल्स ने कैचअप गेम खेला और प्राइसेस को ऊपर लेके आके यहां पर क्लोज कराया. सो बेसिकली द एक्शन इज दैट द प्राइस एक्शन हैज कम अप फ्रॉम दिस लो. तो ये लो जो है यहां से पूरा खींच कर प्राइस ऊपर के बाजू ले गए हैं. द बुल्स हैव बीन एबल टू स्नैच द प्राइस एक्शन एंड मूवमेंट ऑन द हायर साइड. सो दिस इवन इन द बेयर केस व्हेन द ओपनिंग वाज देयर लेट्स से द ओपन वाज हियर ओके दिस इज द ओपन एंड द प्राइसेस हैव क्लोज्ड हियर बट द लुक एट द लो. तो बीच में कभी ये हाई बना था छोटा सा और फिर लो की गिरावट हुई लो की तरफ गया प्राइसेस एंड देन उछाल होकर क्लोजिंग जो है वो काफी ऊपर आया. सो दिस इज अ लॉन्ग शैडो ऑन द लोअर साइड एसेंशियली. सो दिस इज इंडिकेटिंग दैट द बेयर्स आर मेकिंग अ कमबैक. सॉरी द बेयर्स वर कंट्रोल्ड मोस्ट ऑफ द डे. आई रिपीट बेयर्स वर कंट्रोलिंग मोस्ट ऑफ द प्राइस एक्शन ड्यूरिंग द डे and bulls made a massive comeback and the closing has come on the higher side. So you can clearly see that the low is far low, far far away and the massive comeback of the bulls is what this indicates. So here ye war mein agar dekha jaye to towards the end it's the bulls which are coming back. Bears ne achhi khasi giravat di thi prices ke liye aur bulls jo hai wo kaafi khicha tani karke upar le aaye prices ko towards the end. Similarly, long upper shadow mein kya hua ki bhai opening price to hai but closing price upar aaya. Agar ye bull candle hai to closing price upar aaya aur agar dekha jaye to ye prices jo hai uchhal banaye high and then I've come back down. So clearly, I mean, this is indicating that the bears have come back. So there is a bearish price action in this, which is clearly evident from this diagram. So this is the high is तोड़ के बेयर्स हैव मेड अ कमबैक और गिरावट भी है. इसमें गिरावट ओपन से भी नीचे गई प्राइसेस, इसमें ओपन से ऊपर रही है. यहां पर ओपन रहा और यहां पर क्लोज रहा. इन दिस केस द ओपन वाज हियर द क्लोज वाज हियर. सो दिस इज अ मैसिव कमबैक ऑफ द बेयर्स. अगर आप देखें ये चार्ट को तो ये बेयर्स का कमबैक का सिनेरियो है. I hope it's clear so far. देख लेते हैं चार्ट में कोई क्वेश्चंस आए हैं क्या. Equally placed shadows on the both the sides showing that कि भाई bulls और bears के बीच में equal power रहा है. तो मैं ये जानने के लिए आपको बताऊंगा कि भाई ये equal power रहा है between the bulls and the bears. Bulls and bears have basically had a standoff, so it's equal power on the both the sides and the small body in the intermittent middle indicates that there has been a small price action on the overall basis on the closing basis. ओपन से लेकर क्लोज तक काफी गैप नहीं, मतलब प्राइस के बीच में गैप नहीं है, पर काफी अच्छी खासी हाई बनाई हुई है और काफी अच्छी खासी लो बनाई हुई है.
तो यह एक लॉन्ग अपर शैडो लॉन्ग लोअर शैडो का बुल्स और बेयर्स का स्टैंड ऑफ रहा है। तो ये हम कह सकते हैं कि भाई एक कंसोलिडेशन मोड में है या फिर बुल्स और बेयर्स दोनों कंफ्यूज्ड है इन सम सेंस। तो अब तक हमने ये कैंडल्स देखे, इट वाज अ लार्ज बुल कैंडल, लार्ज बेयर कैंडल, कंसोलिडेशन कैंडल्स, कैंडल्स विद लॉन्ग लोअर शैडो, कैंडल्स विद लॉन्ग अपर शैडो एंड इक्वल प्लेस्ड कैंडलस्टिक्स। सो दिस इन एसेंस एनकंपासेस द एंटायर मार्केट साइकोलॉजी। और मार्केट साइकोलॉजी हम समझ सकते हैं इससे कि भाई ये कैसा है, हाउ इज द वॉर गोइंग ऑन, हाउ इज द सेंटिमेंट। अगर हम देखें कि भाई प्राइसेस ओपन हो रहे हैं और काफी बड़ा बुल कैंडल बन रहा है, तो नेचुरल बात है कि भाई बुल्स हैव द अपर हैंड। और साइकोलॉजी जो है इमानेंट हो रही है मार्केट से कि ये बॉडी बुल कैंडल, उसके बाद एक स्मॉल बॉडी बेयर कैंडल या बुल कैंडल आता है। तो वो कहा जाता है कि भाई इट्स गैप्ड, सो एक बीच में गैप रहता है। मैं ये दिखा दूंगा आपको कि गैप कहाँ रहता है। तो यहां पर एक जोन है जहां पर प्राइसेस जो है वो ओवरलैप नहीं हो रहे हैं। तो यहां पर ये हाई था और ये लोग यहां पर है, ये लोग यहां पर है। तो बेसिकली ये देखा जाएगा कि भाई देयर इज अ गैप बिटवीन दीज टू। तो अगर मैं ये फिर से क्लियर कर दूं और एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करूं, ये रहा आपका गैप। इस बीच में प्राइस एक्शन हुआ नहीं है। तो दिस वाज डे वन, दिस वॉज डे टू, डे थ्री। ओके, सो दिस इज अ डेली चार्ट, आई एम लुकिंग एट अ डेली चार्ट एंड इफ आई सी अ पैटर्न लाइक दिस इट्स कॉल्ड एन इवनिंग स्टार। उसमें क्या है कि इंपॉर्टेंस ये है कि भाई रेड बॉडी कैंडल शुड गो बिटवीन द हाफ पॉइंट ऑफ द बुल कैंडल। जो बुल कैंडल है ब्लू कलर या ग्रीन कलर, उसका हाफ पेनेट्रेट करना चाहिए बेयर कैंडल को, तब हम कहेंगे कि भाई ये इवनिंग स्टार पैटर्न है और ये गैप गैप की तरह ऊपर के बाजू स्मॉल बॉडी कैंडल बनना चाहिए। सो दैट्स अ कॉन्सेप्ट बिहाइंड इवनिंग स्टार एंड द सेम थिंग होल्ड्स ट्रू फॉर मॉर्निंग स्टार। लेकिन मॉर्निंग स्टार में क्या है, उल्टा है। तो यू हैव फर्स्ट अ बेयर कैंडल एंड देन यू हैव अ स्मॉल कंसोलिडेशन कैंडल एंड देन यू हैव अ बुल कैंडल विच पेनिट्रेट्स टू द मिडिल पॉइंट ऑफ द बेयर कैंडल। तो ये रहा टर्निंग पॉइंट, एक तरह से टर्निंग पॉइंट फॉर बेयरिश प्राइस एक्शन टू बुलिश। और पिछला वाला जो हमने देखा था इवनिंग स्टार, वो जैसा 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 वो नेम सजेस्ट कर रहा है इवनिंग, तो मतलब वो बुल फेस से बेयर फेस में जाने की कोशिश कर रहा है मार्केट। तो ये दो पैटर्न है जो हम टर्निंग पॉइंट पर देखते हैं ज्यादातर। और जरूरी नहीं है कि गैप्स हो, पर अगर गैप हो तो अच्छा है, अगर गैप्स नहीं भी हो प्राइस एक्शन में, बट वी शुड सी द साइज एंड द बॉडी ऑफ द कैंडल एंड द प्रायर ट्रेंड टू डिसाइड वेदर दिस कुड बी अ टर्निंग पॉइंट और नॉट। सो क्लियरली आई मीन यू हैव अ मॉर्निंग डोजी स्टार जो सिमिलर पैटर्न है। इसमें क्या है कि डोजी डोजी बना हुआ है नीचे के बाजू, तो यू हैव अ बेयर फेस एंड देन यू हैव अ बुल कैंडल फॉर्म्ड आफ्टर द डोजी। डोजी जो है वो स्मॉल बॉडी कैंडल है जहां पर ओपन और क्लोज सेम रहते हैं। तो दैट्स व्हाट द डोजी कैंडल इज सजेस्टिंग एंड देन यू हैव अ बुल कैंडल ऑन द अदर साइड व्हिच पेनिट्रेट्स हाफ वे थ्रू। जो मैंने हॉरिजॉन्टल लाइंस बनाई हुई है यहाँ पर ब्लू कलर की, तो उससे मालूम पड़ता है कि हाफ वे थ्रू द बुल कैंडल इज पेनिट्रेटेड। सो इस तरह से मॉर्निंग डोजी स्टार भी बनता है। ये पैटर्न्स हम अगर देखें तो हमें मालूम पड़ेगा कि भाई मार्केट में किस तरह से मूवमेंट हो रहा है, किस तरह से ये पैटर्न जनरेट हो रहे हैं
एंड इसका फ्यूचर ट्रैजेक्टरी कैसे रह सकता है प्राइस एक्शन का, यह मालूम पड़ता है। सिमिलरली इवनिंग डोजी स्टार, इवनिंग डोजी स्टार में क्या क्या देख रहे हैं हम कि भाई यू हैव अ बुल कैंडल पहले डे वन पर, और डे टू पर डोजी बनता है, और डे थ्री पर बेयर कैंडल बनता है। तो आप हर चीज में देखें तो वी हैव अ नाइस मोमेंटम कैंडल जो बुल कैंडल है या बेयर कैंडल जो भी रहे, उसके बाद हम एक स्मॉल बॉडी कैंडल देखते हैं जो एसेंशियली दिखाता है कि भाई प्राइस कहीं नहीं घुमा, अ स्मॉल बॉडी कैंडल, एंड देन अगेन वी आर सीइंग अ रीजनेबल साइज कैंडल इन द ऑपोजिट डायरेक्शन, जो एक कंफर्मेशन देता है कि भाई स्मॉल बॉडी कंसोलिडेशन हुआ है, उसके बाद हैंड्स हैव चेंज्ड या शिफ्ट हुआ है, बुल से बेयर्स पे पावर शिफ्ट हुआ है। तो ये पर्टिकुलर चार्ट पैटर्न वही दिखाता है इवनिंग डोजी स्टार। शूटिंग स्टार इज अ लॉन्ग इज अ टू लाइन पैटर्न, टू लाइन पैटर्न मतलब टू कैंडल पैटर्न बेसिकली है कि भाई देखा जाए तो शूटिंग स्टार जब बनता है वो जनरली टॉप पे बनता है, और उसमें क्या है कि यू हैव समथिंग लाइक अ इन्वर्टेड हैमर काइंड ऑफ सिचुएशन, बट इट्स मेड ऑफ द टॉप, तो इट इंडिकेट्स काइंड ऑफ लाइक कि भाई टॉप हो गया है ये मार्केट का, और यहाँ पे प्राइसेस काफी हाई चले गए। एंड जनरली शूटिंग स्टार और इन्वर्टेड हैमर में क्या रहता है कि भाई जो शेडो है दैट इज टू टाइम्स द रियल बॉडी, तो मैं वो लिख देता हूं यहां पर, टू टाइम्स द साइज ऑफ द रियल बॉडी। तो ये रहा आपका शूटिंग स्टार, और शूटिंग स्टार इज अगेन काइंड ऑफ सिग्नलिंग कि भाई पॉसिबल है कि भाई मार्केट की टॉप बन चुका है, काफी हाई बना के बेयर्स जो है वो कम बैक किए हैं, तो बेयर्स हैव पुश्ड द प्राइसेस लोअर। ओके, उसके पहले अपना पूरा बुल कैंडल्स थे, एंड देन दिस वाज द लास्ट बुल और बेयर कैंडल जो भी हो, बट बेसिकली द प्राइस एक्शन हैज बीन कि भाई बेयर्स हैव ट्राइड टू पुश प्रेशराइज ऑन द लोअर साइड द प्राइसेस। उसके बाद बेयर कैंडल बना जिसने मिड पॉइंट क्रॉस किया, और इस तरह से शूटिंग स्टार भी बन गया अपना। सो दिस इज द पैटर्न ऑफ शूटिंग स्टार आई वुड से। सिमिलरली बुलिश अबैंडन बेबी मतलब ये है कि भाई जो डोजी है वो एकदम ही दूर रहता है, एंड देन यू सी अ बुल कैंडल। So this way, this is a bullish pattern in the sense that you have a large bear candle and that is being reversed how? First by a doji and then by a bull candle which penetrates to the midpoint of the bear candle. तो इस तरह से ये एक rare signal है, but देखा जाएगा market में कि भाई ये भी signal कभी कभार मिलता है, तो इससे ये bullish pattern generate होता है, और it's a reversal signal from the bottom. तो बॉटम में जनरली ये पैटर्न देखा जाएगा, बेरिश अबैंडन बेबी सिमिलर टू द बुलिश, यू हैव द बेरिश पैटर्न, तो वो ये देखा जा रहा है। डोजी, हमने डोजी का डिस्कस किया कि डोजी में बेसिकली ओपन और क्लोज जो है वो वर्चुअली इक्वल है, मतलब सेम लेवल पर ओपन और क्लोज रहता है, तो उसे हम डोजी कैंडल कहते हैं। एंड अपर और लोअर शेडो जो है वो वेरी कर सकता है, बट ओपन इक्वल टू रफली क्लोज रहता है, तो ओपन और क्लोज जो है वो रफली सेम है। एंड कंसोलिडेशन में ये पैटर्न्स देखे जाते हैं, और अगर इसे टॉप में देखा गया बुलिश कैंडल के साथ टॉप में देखा गया और उसके बाद बेरिश कैंडल देखा गया, तो हम कहेंगे कि ये कंसोलिडेशन में ये चेंज ऑफ ट्रेंड। देखिए जैसे मैंने यहाँ लिखा है, डोजी अलोन कैनॉट मार्क अ रिवर्सल बट नीड्स अ कंफर्मेशन, तो मतलब ये ही कहना चाह रहा हूं कि भाई खाली डोजी देख के आप सीधा बुल कैंडल के बाद अगर डोजी या स्मॉल के बॉडी कैंडल बनता है तो आप चौकन नहीं हो जाइए, पर आप जाके मार्केट शॉर्ट मत कीजिए, क्योंकि उसके अगले दिन अपने को कंफर्मेशन देखना है कि भाई बेयर कैंडल बन रहा है कि नहीं बन रहा है। यू हैव टू सी ऑन द नेक्स्ट डे वेदर अ बेयर कैंडल इज बीइंग फॉर्मड और नॉट फॉर्मड।
So that is of importance. The confirmation comes on the next day. So that's what we have to look at. This is a doji star, long leg doji, dragonfly doji, gravestone doji. तो अलग अलग डोजी के patterns है जो देखे गए हैं यहाँ पर. So doji star pattern, basically हमने देखा कि भाई doji form हुआ, doji के बाद गिरावट आ रही है. So you have series of bull candles, फिर एक consolidation. तो हर अगर आप logic जानेंगे सब candlestick के, तो basically एक है कि भाई पहला trend का क्या रहा है, लोकेशन क्या है कैंडल की, और जब क्या साइज है कैंडल्स के, उसके बाद अगर स्मॉल बॉडी कैंडल बन रहा है तो इज इट फॉर्मिंग इन द सीरीज ऑफ स्मॉल बॉडीज, तो फिर वो कंसोलिडेशन ही हुआ. अगर वो बुल कैंडल के बाद काफी महत्व रखता है कि भाई बुल कैंडल के बाद एक स्मॉल बॉडी कैंडल आया और उसके बाद हम देखेंगे कि भाई क्या हो रहा है, उसके बाद देखा जाएगा कि क्या हो रहा है. सिमिलरली अगर हम बेयर कैंडल्स देख रहे हैं और उसके बाद एक स्मॉल बॉडी कैंडल आया है, तो हम फिर उसके बाद चौकन्ने हो जाएंगे और देन वी विल सी व्हाट इज हैपनिंग ऑन द नेक्स्ट कैंडल. दैट इज व्हाट इज ऑफ इंपॉर्टेंस टू अस. सो कंफर्मेशन कम्स आफ्टर अ शॉर्ट बॉडी कैंडल इज फॉर्म्ड इन द सीरीज ऑफ लॉन्ग बॉडी कैंडल्स. अ शॉर्ट बॉडी कैंडल इज फॉर्म्ड एंड देन वी हैव टू चेक फॉर अ कंफर्मेशन फॉर चेंज ऑफ ट्रेंड. एंगल्फिंग बुलिश कैंडल, जैसा हमने फर्स्ट डिस्कस किया था कि लार्ज बॉडी कैंडल होता है बुल कैंडल, तो अगर वो पूरा का पूरा पिछला रेड रेड कैंडल को कवर कर रहा है, किस तरह से कवर कर रहा है, तो वो जानने के लिए हम ये देख रहे हैं कि इट कवर्स एंड दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड बुलिश एंगल्फिंग. इट जस्ट स्वॉलोस, एक तरह से वो निगल जाता है पूरे के पूरे बेयर कैंडल को. तो ये रहा काफी बड़ा मोमेंटम वाला बुल कैंडल. Similarly, bearish engulfing candle. So we have a bearish engulfing candle, jo ek tarah se it swallows up the up bull candle before it. Aisa hai. Abhi ye candle hai bullish Hami candle. It's essentially Hami means in Japanese a pregnant woman. So ek tarah se ye pura body jo hai wo contained hai within the large bear candle. छोटा सा बॉडी बॉडी कैंडल है जो इट इज विद इन द बॉडी ऑफ द प्रायर कैंडल विद इन द बॉडी. अभी हमने एंगल्फिंग देखा था, एंगल्फिंग में कवर हो रहा है, स्वॉलो कर रहा है, इसमें स्वॉलो नहीं फॉरवर्ड कैरी कर रहा है, मतलब एक छोटा सा बॉडी है जो एक लार्ज बॉडी कैंडल के सामने खड़ा हुआ है. तो एसेंशियली दिस इज अ हरामी पैटर्न विच वी सी एंड अगेन दिस इज अ बेयरिश हरामी पैटर्न फुल्ली कंटेन बिटवीन द प्रायर बुल कैंडल विच इज फॉर्म्ड. एक तरह से बुलिश पियर्सिंग ये काफी महत्व रखता है कि भाई बेसिकली आप एक सीरीज ऑफ बेयर कैंडल्स देख रहे हो और फिर एक बुलिश कैंडल फॉर्म हुआ है और लार्ज साइज बुलिश कैंडल है जो 50% ऑफ द बेयर कैंडल पेनिट्रेट कर चुका है, तो उसे बुलिश पियर्सिंग पैटर्न कहते हैं हम. तो दैट इज व्हाट यू नोटिस हियर. अगर आप ये नोट करेंगे कि ये मिड पॉइंट है जहां पे मैंने ये रेड लाइन ड्रॉ किया है एंड द प्राइसेस हैव क्लोज्ड अबव दैट, तो ये क्लोजिंग जो है वो यहां पर आई है. सो दिस इज इंडिकेटिंग दैट देयर हैज बीन अ पियर्सिंग ऑफ द मिड पॉइंट ऑफ द बुल कैंडल एंड क्लियरली आई मीन दिस इज अ बुलिश पियर्सिंग काइंड ऑफ पैटर्न व्हिच इज एविडेंट ओवर हियर. सिमिलरली अ डार्क क्लाउड कवर, जिसे एक तरह से बेरिश पियर्सिंग भी बोल सकते हैं हम. डार्क क्लाउड कवर इज प्राइसेस ऊपर खुलते हैं कंपेयर टू द प्रीवियस डे, यानी यू आर सीइंग अ सीरीज ऑफ बुल कैंडल्स और फिर प्राइसेस फिर से ऊपर खुलते हैं पर वहां सस्टेन नहीं हो पाते हैं. हाई इज ऑल्सो मेड ऑन द हायर साइड बट द क्लोजिंग कम्स बिटवीन बिलो द मिड पॉइंट ऑफ द प्रायर कैंडल. तो मतलब एक तरह से बेयर्स ने कमबैक किया. सो आई होप यू एंजॉयिंग द सेगमेंट सो फार. And that's what I wanted to highlight to you, that we would be in a few moments covering some of these patterns on the charts, how they are looking like. Hammer, just I'm shooting upper side,
हैमर एंड इन्वर्टेड हैमर ऑन द लोअर साइड। तो ये एक पैटर्न है जिसमें हैमर हथौड़ा की तरह चित्र बनाया जाता है जो नीचे के बाजू बनता है। इट इज फॉर्म्ड एट द बॉटम एंड ऑफ द स्पेक्ट्रम। सो दिस इज व्हाट इज अगेन शोइंग दैट एक लो बना था और लो बन के फिर बुल्स ने कम बैक किया और अगले दिन बुलिश कैंडल बना। तो दैट्स व्हाट दिस हैमर इज। ये चित्र वही है। सिमिलरली इन्वर्टेड हैमर ये एक पैटर्न है जिसमें हम देख रहे हैं कि भाई प्राइजेस जो है वो ये है इन्वर्टेड हैमर आपका। सो बेसिकली फॉर्मेशन ऑफ दिस काइंड ऑफ अ पैटर्न लोअर साइड पे, उसके बाद प्राइसेस जो है वो ऊपर आ चुके हैं। ओके, सो दिस इंडिकेट्स दैट ओके देयर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ अ स्टार्ट ऑफ अ बुल ट्रेंड। ओके, हैंगिंग मैन, ये आपने सुना होगा काफी पैटर्न्स। ये इन्वर्टेड हैमर इज फॉर्म्ड ऑन द लोअर साइड। हैमर जैसा ही पैटर्न है बट ऊपर के बाजू बनाए हैं, तो उसे हैंगिंग मैन कहते हैं। शूटिंग स्टार इन्वर्टेड हैमर जैसा ही पैटर्न है पर अपर ट्रेंड पर बना है, अपर टॉप साइड पर बना है, तो उसे हम शूटिंग स्टार कहते हैं। इट्स कॉल्ड अ शूटिंग स्टार। Now we start out with some of the charts which I observed, and you can clearly see I've marked over there in some sense. I was just looking at if there was any messages on the chat room which we could look at. Okay, so clearly, I mean, now we are seeing some candlesticks patterns. So bearish engulfing is what I spotted on the Nifty earlier on. So you can see that in case of 2022 thereabouts of January, you had seen a bearish engulfing pattern on the charts. So that's evident here, which I've labeled on the chart as such. So this indicates that, see, if we see a dark cloud cover or bearish engulfing, clearly, I mean, that gives you in a possibility of a bearish move. And then, you know, the high of the candle or slightly above the high, can the stop loss be placed? And you can look for trend lines for support zones or Fibonacci retracements to see that how the breakdown is happening. And you clearly see the sizable move which happened, okay, after a bearish engulfing. So I'll just mark it. Just give me a second. I'll just show you. So you see this bearish engulfing which is formed, right? And then you see the prices, how they've capitulated. Okay. So it's not always as clean as this, but then clearly, I mean, it is suggestive of a move on the lower side. So that's what I wanted to highlight to you guys. अभी इसमें बुलिश हामी, विच इज अ रेयर पैटर्न विच वॉज सीन इन टाटा स्टील। सो हियर वी सॉ अ बुलिश हामी। आई जस्ट मार्क इट ओवर देयर टू मेक इट एविडेंट फॉर एवरीवन। बुलिश हामी कैंडल, दैट्स व्हाट दिस इज। You see that? So the small body candle, which is encompassed or probably covered by the prior candle. So you have a bullish body, small body candle, and you have a bear candle before that. So it clearly covers that. And then you see a sizable move, and you can see that there is also a horizontal trend line which you could have drawn from here. Okay, and you have seen that, you know, prices were consolidating and then clearly, I mean, moved on the higher side once this trend line was broken.
So you see multiple indicators, and not only that, you look at the size of this bull candle. Okay, this one. So essentially, that's indicating that that's indicating a bull move. Clearly, I mean, a large size bull candle has been formed. Okay. Dark cloud cover. So this is Godrej Consumer Products. And then you see something called as tweezer bottom, which I have not covered, but you can also look up that, where the bottom is, the two bottoms are roughly, of the two candles are equal. That kind of a tweezer bottom has been formed. You see a dark cloud cover here. Ek tarah se dark cloud cover bana hai. Main mark kar deta hun use. See here, this is a dark cloud cover. Okay, another dark cloud cover is here. This is a tweezer bottom. This is a doji formed here. That's an interesting one. Okay, so this is a Godrej CP consumer products, that is. So I'll clear the drawings. And Bank Nifty. Again, Bank Nifty, we've seen Hanging Man, we saw Morningstar. So I'll just show you the Morningstar, how it looks like over here, essentially. This is the pattern which is the Morningstar, clearly. Okay. You're seeing that? You're seeing a bear candle, and then after that, a long leg doji kind of a situation, and then you have a bull candle, and then again a bull candle. So clearly, I mean, you can also look at a trend line kind of a situation where, you know, a breakout situation where the high is taken out of the wave, this particular wave. I'll just mark it with a horizontal line. Ye wave ka uchhal agar dekhte the. So this is the horizontal line which is drawn, and then you see a break, and then clearly, I mean, you see the move on the higher side. That's how it's not always possible to catch the top and the bottom, but then if it's making some kind of a pattern, and then you see over here it was a dark cloud cover, but then it went into a consolidation, so it was difficult to trade that, but then it gapped down, so the gap can be considered as a resistance, and then shorted for lower price action. That's how we gauge this. So I hope you're liking the session, and please do put a thumbs up in the chat box, which would encourage us to give you more of such educational and learning sessions as such. So this is a evening star which has been formed in HDFC earlier on. And that's how I could be able to spot this. And this is actually a rounding bottom in some sense, but it has not been completed. So the March has not been on the higher side as such. Most of these charts are daily charts. You can apply these techniques on intraday charts also, like a hourly chart, a weekly chart, so on so forth. So different durations. Either you put on intraday chart, like an hourly chart, half hourly chart, 15 minute chart, or you put it on a daily chart, weekly chart, monthly chart, so on and so forth. So let me just discuss some patterns with you guys. So you must be noticing that we have I put up Shenzhen here, and you see this small consolidation here. So that's clearly, I mean, indicating that there could be a bearish price action, and that's what is there. If you notice that there is a small body candles generally formed at the bottom. Now I'll show something like a ICICI Prudential also.
ICICI Prudential, clearly, I mean, showing some okay, here we saw a high made and then a drop. So I can just mark it with my tools. So this is the point. So this is essentially indicating that dark cloud cover in some sense. It's gone through the midpoint and then dropped as such. There is a consolidation here. And then breakdown of that consolidation is what we are seeing is the price action. Here again, there is a dark cloud cover, which was seen. So that's that. Let's look at Nifty chart. In the Nifty, you're seeing a bearish engulfing here. And then you're seeing a drop. And then again, somewhat of sort of a mood of a bearish mood from a bull trend, which was emanating, about to emanate. And then you see a large body bear candle here. And then a doji. So you're just seeing that the bulls are trying to come up, but then all they are forming is a doji candle. So they are unable to form a large size bull candle. And similarly out here, there's been a gap down. So if I were to remove the volumes, see the gap down and look at the size of the bear candles. So by looking at the size of the bear candles vis-a-vis the bull candles, you can clearly see the mood in the market. And on the other side, you can bear the mood in the market with the size of the bull candles. So clearly, I mean, the bullish fervor is when you have a large size bull candle taking over a small bear candle, which is evident here. Okay. So that's pretty much it from my side. I open the floor for questions. If any, I'll give about 5 minutes. And for the promo code, you have a 2 days free trial for the QuantSAP promo code. I'll just highlight to you that if you have a promo code, you just go to our website, web.quantsap.com, log in and use the have a promo code and type in YTube here. And use apply. I'm already a Pro Plus user, so it doesn't say anything to me. But then it would give you the Pro Plus feature for 2 days. You can try out our charts and you can try out several other tools which are available to us, like the order and trade, open interest, implied volatility. This was a session primarily focused on candlesticks. So we discussed mostly about candlesticks, but you are aware that there are several other webinars which we conduct, which Rahul takes and Shubhankar takes, which cover variety of opportunities and trends in options using derivatives data and so on and so forth. So I believe that's it from my side, and wish you happy trading and all the success. That's it from my end. Thank you.